चैप्टर 10 बर्ड्स। तो हम जानेंगे बर्ड्स के नाम यानी चिड़िया के नाम। क्रो, मैना, डव, हॉर्नबिल, वुडपेकर, क्विल, कॉक, hummingbird. Now, answer time. 1. Name the smallest bird in the world. यानी कि आपको बताना है पूरी दुनिया में सबसे छोटी बर्ड कौन सी है। 2. Name the national bird of India. यानी कि आपको बताना है कि इंडिया यानी भारत का नेशनल बर्ड कौन सा है। 3. Which bird does not make a nest of its own? वो कौन सी चिड़िया है जो घोंसला स्वयं नहीं बनाती है। Keep in mind, birds play different roles. We have different types of birds around us. They fly with the help of their wings. तो हमारे आसपास बहुत अनेक प्रकार की बर्ड्स होती हैं, चिड़िया होती हैं और वो अपने पंखों की मदद से उड़ती हैं। So kids, this chapter is finished here. See you in next class.